दोस्तों, आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत है चंदन क्लासेस में। आज हम लोग कंप्यूटर के बेसिक्स में देखेंगे अपने लैपटॉप के साउंड सिस्टम को किस प्रकार से एडजस्ट करते हैं। जैसे जब हम लोग अपने लैपटॉप में एक साइड में विंडो में यूट्यूब चला रहे हैं और दूसरे साइड में हम किसी से कॉल पे बात कर रहे हैं, किसी को कॉल किए हुए हैं, तो उस टाइम पे हमारा साउंड सिस्टम खुद एडजस्ट हो जाना चाहिए या फिर उनको एडजस्ट खुद से करना है। तो वो कैसे करेंगे वो हम लोग आज देखने वाले हैं। तो सबसे पहले हम लोग नीचे वाले जो हमारे स्टेटस बार जो है लैपटॉप के, उनमें हम लोग आएंगे और स्टेटस बार के राइट साइड में जाएंगे। राइट साइड के कॉर्नर में स्पीकर का आइकॉन बना हुआ आप लोग देख पा रहे होंगे। मेरे जो माउस के आइकॉन है वो उन पर है अभी स्पीकर। उन पे क्या करना है, जाने के बाद आपको अपने लैपटॉप पे या फिर माउस के राइट साइड के की को क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको साउंड पे आ जाना है। साउंड पे क्लिक करने के बाद आपको मिल जाएगा क्या, साउंड सिस्टम मिलेगा, कम्युनिकेशंस मिलेगा। सबसे पहले मिलेगा प्लेबैक, उनके बाद रिकॉर्डिंग मिलेगा, उनके बाद साउंड मिलेगा, उनके बाद कम्युनिकेशंस मिलेगा। तो हम लोग को किन में देखना है, रिकॉर्डिंग में। चलिए कम्युनिकेशंस में यदि मान लीजिए हम लोग किसी से बात कर रहे हैं और उस वक्त किसी को कॉल कर रहे हैं या फिर वीडियो देख रहे हैं यूट्यूब पे, और साउंड को क्या करना है, आपको खुद एडजस्ट हो जाए हमारे लैपटॉप के या पीसी के, तो वो कैसे होगा। यहाँ पे हमारे पास ऑप्शंस दिए हुए हैं। जब हम लोग किसी से बात कर रहे हैं तो क्या होना चाहिए, म्यूट ऑल अदर साउंड। जब हम लोग कॉल पे या लैपटॉप की मदद से किसी से बात कर रहे हैं तो उस टाइम पे जितने भी साउंड सिस्टम हो हमारे लैपटॉप में चल रहे हो वो क्या हो जाना चाहिए, बंद हो जाना चाहिए। तो उनके लिए हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, म्यूट ऑल अदर साउंड। क्लियर है। इन पे जब हम क्लिक कर दें तो कोई भी सिस्टम हमारे लैपटॉप में चलेगा तो वो क्या हो जाएगा, इनको क्लिक करने के बाद हमें ओके दबाना है। उनके बाद क्या होगा, जितने भी साउंड सिस्टम चल रहे हैं हमारे लैपटॉप में वो क्या हो जाएंगे, बंद हो जाएंगे और हम क्लियरली किसी से कम्युनिकेट कर सकते हैं। सेकेंड ऑप्शन क्या है, दूसरा ऑप्शन क्या है कि जब हम लोग किसी से बात करें और जो हमारे सिस्टम में अदर साउंड सिस्टम चल रहा हो तो वो क्या हो जाए, 80% साउंड उनका लो हो जाए। यदि हम लोग फुल 100 में चला रहे थे तो अभी उनका साउंड कितना हो जाएगा, 20 बच जाएगा। क्लियर है। तो उनके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, सेकंड ऑप्शन जो है रिड्यूस द वॉल्यूम ऑफ अदर साउंड बाय 80%, उन पे क्लिक करके आपको ओके दबाना है, करना है। क्लियर है। थर्ड में हमारे पास ऑप्शन क्या है, रिड्यूस द वॉल्यूम ऑफ अदर साउंड बाय 50%। तीसरा ऑप्शन है हमारे पास कि हम लोग जब किसी से कम्युनिकेट कर रहे हैं अपने लैपटॉप और पीसी की मदद से, कंप्यूटर की मदद से, तो तीसरे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दे तो वो क्या होगा, हमारा साउंड जो है 50% क्या हो जाएगा, खुद कम हो जाएगा। और लास्ट वन क्या है कि यदि हम लोग किसी से बात कर रहे हैं और गाना सुन रहे हैं, यदि हम लोग को नहीं चाहिए हमारा सिस्टम जो वो चलते रहना चाहिए साथ में, तो हम लोग को क्या करना है, डू नथिंग, इन पे क्लिक करना है और जो हम लोग एज यूजुअल वर्क कर रहे थे वो वर्क हमारा क्या रहेगा, सेम रहेगा। क्लियर है गाइस। इन पे क्लिक करने के बाद आपको क्या कर देना है, ओके कर देना है, तो हमारा सिस्टम सेट हो गया। और दूसरा मैं बताने जा रहा था रिकॉर्डिंग के बारे में। फिर से हम लोग क्या जाएंगे, साउंड पे जाएंगे। साउंड पे जाने के बाद कम्युनिकेशंस के बारे में मैंने बता दिया। रिकॉर्डिंग में देखते हैं। रिकॉर्डिंग में यदि माइक्रोफोन से हम लोग क्या कर रहे हैं, अपने लैपटॉप पे रिकॉर्ड कुछ कर रहे हैं, तो रिकॉर्ड करते वक्त हम लोग को बहुत सारे ऑप्शंस आता है, प्रॉब्लम्स आता है, जैसे कि आसपास के वॉइस जो है वो क्या हो जा रहे हैं, हमारे रिकॉर्डिंग में आ जा रहे हैं, वो रिकॉर्ड हो जा रहे हैं, जो हम लोग नहीं चाहते हैं, अनवांटेड साउंड जो है वो रिकॉर्ड हो जा रहा है। तो उनको हम लोग कम करने के लिए क्या कर सकते हैं, जनरल है ये, तो अभी हम लोग जनरल में खोले हुए, तो हम लोग जनरल में जाके क्या कर सकते हैं, या फिर लेवल में जाएंगे तो यहाँ पर से हम लोग लेवल चेक कर सकते हैं। ओके गाइस। जनरल में जाने के बाद प्रॉपर्टीज चेक कर सकते हैं। उनके बाद इन्हांसमेंट में जाएंगे। इन्हांसमेंट में हम लोग को क्या करना है, रिकॉर्डिंग में आपका चेक करना है, जो माइक्रोफोन बूस्ट है इन पे डिपेंड करता है कि हमारे नॉइज जो है आसपास के वो कितना हमारे लैपटॉप जो है वो कैप्चर कर पाएगा। यदि हम लोग +30, आप लोग को पढ़ाया गया होगा साइंस में, आप लोग पढ़े होंगे डेसिबल। डेसिबल्स क्या होता है, साउंड का यूनिट होता है, उनको हम लोग क्या कहते हैं, डेसिबल्स बोलते हैं। कोई भी साउंड जो है कितना हर्ट्ज तक हम लोग सुन सकते हैं वो हमको डेसिबल्स में बताया जाता है। तो ये क्या है, हमारा डेसिबल्स है, कितने डेसिबल्स तक कितने साउंड नॉइज को लैपटॉप जो है हमारा कैच कर सकता है। यदि हम लोग +30 डेसिबल्स कर देते तो यानी कि जो हमारे आसपास 30 डेसिबल्स के जितने भी साउंड आ रहे होंगे वो सारे क्या हो जाएंगे हमारे लैपटॉप में
रिकॉर्ड हो जाएंगे। यदि हमें कम करना है तो क्या करेंगे, यदि नॉइज हमें नहीं चाहिए तो इनका डेसिबल्स क्या कर देंगे हम लोग, कम कर देंगे, तो नॉइज क्या हो जाएगा हमारा, कम हो जाएगा, सिर्फ हमारी जो बातें हैं वो रिकॉर्ड होगा। क्लियर है। और माइक्रोफोन्स में कितना आवाज होनी चाहिए, कितने वॉल्यूम रिकॉर्ड करना चाहिए, 30% मैक्सिमम, 83%, 100%, वट एवर यू वांट, आप उस लेवल को बढ़ा सकते हैं। ये आज का हमारा टिप्स था, बेसिक सा टिप्स था कंप्यूटर से रिलेटेड, जो कि मैं आज साउंड सिस्टम के बारे में बता रहा था। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, और हमारे चैनल से जुड़ने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें, और यदि आपको पसंद नहीं आता तो आप डिसलाइक करें और रीजंस बताएं कि आप प्रॉब्लम्स हैं, आपको कहाँ पे प्रॉब्लम्स आ रही है, ताकि जब मैं नेक्स्ट टाइम वीडियो बनाऊं तो वो प्रॉब्लम्स को सॉल्व आउट कर सकूं और आपको एक बेटर से बेटर अच्छे तरीके से नॉलेज प्रोवाइड कर सकूं। थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग क्लासेस।